अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? जो उम्मीद करना सारे दोस्त बिल्कुल ठीक हो। तो खैर ते खैरियत नाल अच्छा दोस्तों, अज दी वीडियो मैं तो अपने परिंदे दिखाने वाला। ठीक है, खूबसूरत परिंदे। तो अज का व्लॉग बहुत ज़बरदस्त ही होने वाला है। तो रिक्वेस्ट ही है कि चैनल को सब्सक्राइब कर गिनो, वीडियो को लाइक तो शेयर लाजमी किया करो दोस्तों। काफ़ी अर्सा वीडियो मैं नहीं सटिया, उनकी कोई वजह ही मजबूरियाँ हैं। ठीक है, मैं थोड़ा मसरूफ हूँ, हुण वेला थी गया हूँ। मैं कोशिश करे सा रोज़ व्लॉग दे सा। ठीक है, तुसा सपोर्ट फुल करनी, वीडियो को शेयर तो लाजमी किया करो, तो चैनल को सब्सक्राइब करना किया तो लाजमी कर।